आपको रूम टेम्परेचर पानी इस जल नीति के पात्र में लेना है और सबसे पहले अपने हाथ पे डाल के देखना है कि आप इसे सहन कर पाते हैं नहीं। इसके पश्चात आपको कान को और नाक को और गर्दन को इस तरह से घुमा के और जल नीति के का जो नोज़ल है उसे अपनी नाक में लगा के और एक नाक से पानी निकालते हुए दूसरे नाक में निकालना है। ये करते वक्त आपकी आंखों में आंसू आ सकते हैं, कुछ छींक आ सकती है, आपको कुछ देर रोकना है उसे। आप इससे बिल्कुल घबराएं नहीं। इस तरह से आपको एक बार में करीब करीब 300 से 400 मिलीलीटर पानी एक नाक से निकाल के दूसरे नाक में से निकालना है। उसके बाद में डायरेक्शन चेंज करना है और दूसरे नोस्ट्रल से आपको ये पानी डाल के पहले नोस्ट्रल में से निकालना है। जल नीति करने के तुरंत पश्चात आपको रबर नीति का ट्यूब लेना है और उसके टिप पे आपको थोड़ा सा 2 से 3 बूंद सरसों का तेल लगाना है और सरसों का तेल लगा के आपको पूरे रबर नीति के सरसों का तेल लगाना है। उसके पश्चात आपको अपना मुंह ऊपर करके और नाक को इस प्रकार दबाना है। नाक को इस प्रकार दबाते हुए आपको इसे घुमाते हुए धीरे धीरे घुमाते हुए अंदर एक नोस्ट्रल में पुश करना है। इस तरह से अगर आपको छींक आए या कुछ अजीब सा महसूस हो तो आपको इसे रोक के रखने की कोशिश करनी है।